हेलो भाई, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तस्लीम रजा। आज की जो वीडियो टॉपिक ये है मेरे येलो साइड कुनूर के ऊपर और ग्रीन चिक, इसमें पाइनएप्पल भी है और ये सन के बच्चे भी हैं। ये आप देख सकते हैं, ये सन के चिक्स है। इसे मैंने अभी हैंड फिटिंग करा रहा हूँ। ये हैंड फिटिंग खाना मैं खिला रहा हूँ, आप देख सकते हैं। ये A19 है, फिट्स मैंने इस तरह से बनाया हुआ है और मैं अभी फीड करा रहा हूँ। आप लोग देखते ही रहिए मेरे चैनल को। अभी मैं दिखा रहा हूँ, एक आपको फीड करके दिखा रहा हूँ। ये है येलो साइड कुनूर। ये अभी आप देख सकते हैं, अभी ये खाया हुआ नहीं है। दिखा रहा हूँ, आपको इस तरह से खिलाना है। थोड़ा नॉर्मल पानी में हल्का देकर खिलाना है। और ये जो पाइप है ये नरम होना चाहिए, काफ़ी सॉफ्ट पाइप है ये आप देख सकते हैं। जिसे मैंने खिलाया ये देख सकते हैं, इस तरह से खिलाने का है। और भी मैं दिखाता हूँ, देखिए ये है पाइनएप्पल कुनूर। अभी मैंने खिलाया नहीं हूँ, अभी दिखाते हैं आपको। तरह से एयर जो इसके अंदर आ जाता है, एयर निकाल के खिलाने का है। इस तरह से यहाँ पकड़ना और राइट साइड की तरफ से निकाल कर ये आप देख सकते हैं। देखिए आप, ये खा लिया है। इस तरह से आप आराम से हैंड फिटिंग अपने घर पे कर सकते हैं। ये येलो साइड बच्चे हैं। ये किस तरह से खाना मांग रहा है